झारखंड की राजनीतिक परिस्थितियां तेजी से बदल रही हैं। आज मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के समक्ष पेश होंगे। बताया जा रहा है कि वह दिन के 11 से 12 बजे के बीच ईडी कार्यालय पहुंचेंगे। इसे लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने रांची के सिटी एसपी ईडी कार्यालय पहुंचे। अवैध खनन घोटाला मामले में ईडी द्वारा आज गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से पूछताछ की जानी है। इसके मद्देनजर ईडी ऑफिस के बाहर जहां भी गैर भाजपा शासित दल राज कर रहे हैं वहां या तो ईडी का प्रकोप है, अगर सत्ता गैर भाजपा का डर गया तो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गया, और अगर नहीं डरा तो ईडी का सम्मान को झेला है, देखा है। मुख्यमंत्री ने ईडी के दरवाजे पर जाकर के उनके प्रश्नों का जवाब देने का भी काम किया था। जनता हमारे लिए केंद्र बिंदु है और लगातार जनता की समस्याओं के निराकरण के लिए सरकार आपके द्वार कार्यक्रम चलाए जा रहे थे। तो इस तहत जो है मुख्यमंत्री ईडी नहीं जा पाए, लेकिन जब कार्यक्रम खत्म हुआ तो मुख्यमंत्री ने ईडी को बुलाया है। Yeah.